morning, students. Good morning, ma'am. How are you? We are fine, thank you, ma'am. Enjoying with studies? Yes, ma'am. स्टडी को आप लोग बर्डन लेके पढ़ते हो या इंजॉय करके पढ़ते हो? इंजॉय लेके पढ़ोगे तो आप लोग बहुत ज़्यादा सीखोगे। ठीक है, स्टडी को कभी भी बर्डन मत मानिए। जो चीज़ आपको सिखाती है ना, वो कभी भी बर्डन नहीं हो सकती। ठीक है, अब लाइफ है, हमें बहुत कुछ सिखाती है। क्या लाइफ हमारे लिए बर्डन है? नहीं है ना। हमारी लाइफ में कितने ही प्रॉब्लम्स आए, हम हमेशा हंसते रहते हैं, उस टाइम रोते हैं, लेकिन हम फिर ठीक हो जाते हैं। यानी हम वहाँ पे भी अपने आप को मेंटेन करके रखते हैं। ठीक है, एंजॉय करके रखते हैं। ऐसे ही पढ़ाई में भी आप लोगों ने करना है। कोई भी नया कंसेप्ट आता है, उसको आप लोगों ने बर्डन मान के नहीं करना है। बिल्कुल फ्रीली माइंड से पढ़िए और आप लोग उसको चुटकी में सीख जाएंगे। ठीक है, सो टुडे वी हैव अ न्यू टॉपिक दैट इज 2 लेटर फोनिक वर्ड्स। आज हम जो है 2 लेटर्स के फोनिक वर्ड सीखेंगे कि अगर 2 लेटर अलग अलग मिलके बनाएंगे तो उससे क्या वर्ड बनेगा। लास्ट में हमने देखा था 1 लेटर वर्ड देखे थे हमने अल्फ़ाबेट्स के। ए की साउंड क्या है, बी की क्या है, सी की क्या है। आज हम उनको इकट्ठा मिला के पढ़ेंगे कि उनको इकट्ठा जब हम मिलाते हैं तो वो क्या बनते हैं। ओके, बहुत सिंपल सी इसकी एक फिलॉसफी है कि इन वर्ड्स को याद कर लीजिए। ठीक है, वर्ड्स अपने आप बनाने आ जाएंगे आप लोगों को। एक वर्ड को लर्न कर लीजिए, एक लेटर वर्ड जो है 2 लेटर उसको लर्न कर लीजिए। उससे रिलेटेड जितने भी लेटर बनेंगे वो सारों की साउंड सेम रहेगी, चाहे वो आगे हैं आपके वर्ड में, मिड में है या फिर लास्ट में है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करें जोर से। वेरी गुड। देखिए बेटा, फर्स्ट जो हमारा लेटर है CH। अगर आपको किसी वर्ड में CH मिलता है, चाहे वो स्टार्टिंग में है, मिड में है या फिर लास्ट में है, तो C और H की जो साउंड होती है वो होती है च। कौन सी साउंड होती है? च। लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि C की 2 साउंड होती है, च भी होती है और क भी होती है। तो हमें कन्फ्यूज़न होता है कि हम इसको च बोले या का बोले। वही कन्फ्यूज़न दूर हो रही है। अगर आपको C के साथ H अल्फ़ाबेट मिलता है तो उसको आप च बोलेंगे। अगर C के साथ H नहीं है तो उसको हम क्या बोलेंगे? का बोलेंगे। क्या बोलेंगे? का। अब देखिए, C और H अगर इकट्ठा है आपके पास तो वो साउंड निकलेगी च की। और उससे कौन कौन से वर्ड्स हमारे बनेंगे? चाइल्ड, चेयर, चैलेंज, चैंपियन। ठीक है, अब देखिए C और H इसमें आगे है, किसी किसी वर्ड में बीच में भी हो सकता है, पीछे भी हो सकता है। ठीक है, जैसे कैच है CATCH, तो लास्ट में हम C और H को क्या प्रोनाउंस करेंगे? च। ठीक है, सेकंड है S एंड H। अगर आप S को अलग बोलते हैं तो उसकी S की साउंड होती है स, लेकिन S के साथ अगर आपको H भी मिलता है तो उसकी साउंड हो जाती है श। दैट इज शट, शाउट, शेयर, फिश, क्रैश। ठीक है, एनी वर्ड कैन बी। ओके, थर्ड है हमारा T एंड H। T एंड H अगर इकट्ठा है तो उसके 2 मीनिंग निकलेंगे, थ एंड द। थ और द, फिर वही कंफ्यूजन में आ गया कि थ बोले या फिर हम रा बोले। सिंपल सा फॉर्मूला है इसका भी। देखिए, T और H के साथ अगर आपको R मिलता है तो वो साउंड हमारी होगी थ की। अगर T और H के साथ R नहीं है तो वो होगी हमारी साउंड द की। कौन सी होगी? द की। R है तो थ की साउंड होगी, R नहीं है तो उसकी साउंड हमारी होगी द की। जैसे देखिए, थ्री, थ्रो, थ्रेड, देयर, फादर, फीदर। लास्ट वीडियो में एक बार मैंने आप लोगों को बताया भी था कि अगर लास्ट में आर है या आ रही है तो हम आर को जो होता है साइलेंट रखते हैं। इसलिए फादर लिखने में आता है, बट जब हम इसको प्रोनाउंस करते हैं तो ये फादर, फादर, फीदर, देयर। ठीक है, पता लगा था। और द आर है तो थ की साउंड आएगी, और अगर आर नहीं है तो उसके साथ हमारी द की साउंड रहेगी। कौन सी साउंड रहेगी? द की। नेक्स्ट है हमारा यू आर। अगर आपको यू और आर इकट्ठा मिलता है तो उसकी साउंड होती है अ
देखिए यू की दो साउंड होती है, यू की दो साउंड कौन सी होती है, या और आ। कहीं पे ये या बोला जाएगा, कहीं पे आ बोला जाता है। जैसे यू फॉर यूनिवर्सल, यू फॉर यूनिवर्सिटी, यू फॉर अम्ब्रेला। ठीक है, यू की होगी ना, आ की भी साउंड हो गई और या की भी हो गई। अब देखिए अगर यू और आर है, यू के साथ अगर हमारा आर है ना तो होएगा हमारा आर साउंड। जैसे टर्टल, यो, शो। ठीक है, अगर यू और आर इकट्ठे हैं तो हम उसकी साउंड क्या बोलेंगे, आर, टर्टल, यो, शेयर। नेक्स्ट है ए वाई, अगर ए और वाई कहीं पे इकट्ठा है तो वो होगा ए। कौन सा होगा, ए। जैसे मे, से, रे। नेक्स्ट अगर ए के साथ आर की साउंड है, देखिए ये तो यू और आर की साउंड है, ये है हमारे ए और आर की साउंड। ए और आर मिलके हमारा क्या बनाते हैं, आ। क्या बनाते हैं, आ। जैसे स्टार, स्टार, कार, फार। ठीक है, कुछ भी हो सकता है। सेवंथ देखिए ई एंड ए, अगर ई एंड ए है तो उसकी साउंड होगी ई, छोटी ई नहीं बड़ी ई। जैसे पी, पी ई ए, पी, टी, नी, नियर, हियर। ये आप लोग हेयर नहीं बोलना, इसको ई की साउंड आएगी हियर। हियर होता है सुनना। ठीक है, और जब ई और ए को आप बोलेंगे तो आप लोगों के जो लिप्स है वो स्प्रेड होंगे, खुलेंगे, तभी वो साउंड जो है हमारी बड़ी की आएगी। जैसे पी, टी, बोल के देखो सभी बच्चे, टी, नी, हियर। ठीक है, उसके बाद है डी और आर। डी और आर इकट्ठे मिलके बनाते हैं ड्र। ड के पैर में ये र की जो मात्रा होती है ये मिलके बनाते हैं ड्र। और ये इस मात्रा का क्या मतलब है कि इसको जो है हम ड के साथ बिल्कुल साथ में स्पीडली बोलते हैं। ठीक है, जैसे ड्रैगन, ड्रॉट, ड्रम। ये डरोट नहीं होता, ड्रॉट होता है। ड के साथ अगर आप लोगों को कहीं पे भी ये आर वाली मात्रा दिखती है, र वाली मात्रा दिखती है, तो हम इसको जो होता है ड के साथ तुरंत बोलते हैं, स्पीडली बोलते हैं। ड्रॉट, ड्रैगन, ड्रम। बोल के देखिए, नेक्स्ट है पी और आर। पी और आर मिलके बनाते हैं प्र। क्या बनाते हैं, प्र। इस र में और इसमें डिफरेंस क्या है, ये वाला र जो होता है जल्दी बोला जाता है और जो ये वाला पैर में रह होता है इसमें हम हल्का सा स्पेस दे देते हैं, बिल्कुल हल्का सा, ज़्यादा नहीं। जैसे प्रेजेंट, क्या हो जाएगा, प्रेजेंट, प्रेस, प्रिंट। बट हम इसको इस उसमें फॉर्म में नहीं बोल सकते क्योंकि मात्रा का यही फ़र्क है। ये स्पीडली जल्दी बोली जाएगी, ये थोड़ी आराम से बोली जाएगी। ठीक है, बोली जाएगी साथ में ही। ओके, फिर के और एन अगर आपको मिलता है तो वो साउंड कौन सी होती है, हमारी ना की। और ये देखो के ऊपर जो मैंने लाइन लगाई है इसका क्या मतलब है कि ये साइलेंट है। लिखने में आएगा आपके साथ ये, बट ये बोलने में नहीं आएगा। बोलते टाइम हम इसको क्या करेंगे, साइलेंट रखेंगे। जैसे के और एन से बनने वाले वर्ड देखिए, के एन ओ टी, ये कनॉट नहीं होता है, दिस इज नॉट। अगर कहीं पे के और एन इकट्ठा है तो के को मत बोलिए, भूल जाइए कि के है। ठीक है, नॉट, नाइट, नो, नॉलेज। यानी के और एन इकट्ठा है तो हमने क्या करना है, के को साउंड नहीं करना है, एन को करना है। के को हम सिर्फ लिखेंगे, स्पेलिंग है लिखने की, हम लिखेंगे बट हम उसको प्रोनाउंस नहीं करेंगे। ठीक है, एन से प्रोनाउंस करना स्टार्ट करेंगे, नॉट, नाइट, नो, नॉलेज। ठीक है, तो नई चीज़ें सीखी हैं आज, हमने 10 देखे हैं, आगे हम दूसरे करेंगे। ठीक है।